हेलो डियर स्टूडेंट, वेलकम टू द क्लास ऑफ बीए। टुडे अगेन इन लेक्चर नंबर 2 ऑफ प्लानिंग वी विल डिस्कस वन टू क्वेश्चन, एडवांटेजेस एंड लिमिटेशन ऑफ प्लानिंग। एंड अगेन बिफोर स्टार्टिंग द लेक्चर आई विल एक्सप्लेन यू एंड इन्फॉर्म यू दैट व्हेनेवर यू आर सिटिंग इन द क्लास प्लीज कीप टेक्स्ट बुक विथ यू। ओके, थैंक यू वेरी मच। सो नाउ टुडेज क्वेश्चन इज व्हाट इज द एडवांटेजेस ऑफ प्लानिंग, प्लानिंग से क्या फायदे होते हैं। सो mainly points you we are discussing characteristics and it's a knowledgeable point that if the businessman will do the plans, okay, what will be the benefits. Naturally, as I said, in characters also with the planning, wastage is avoided. We can avoid the time wastage, material wastage, workers can become satisfied, mainly we can achieve our object very well. Okay, so many and future uncertainty can be faced very easily because before the planning made, when the planning is made, then at that time we are take into consideration all the uncertainties which are going to happen. So here advantages are given, that first number you can see, I will explain you, that is advantages systematically way. That means you can see all the activity are done in systematical way, means her activity time to time chalegi or systematic order mein chalegi. Second number, wastage can be avoided regarding the anything, means material, time, money, wastage hum usko avoid kar sakte if proper plans are made. Leads to precision means kya, choksai matlab har cheez perfect hoti hai. Okay, har cheez pehle se planned hogi to wo perfect hogi. Then accomplishment of object to become easy. We can achieve our goal very easily. Smoothness in managerial function. Again repeating third time, managerial function means planning, organizing, staffing, directing, controlling. All the managerial activities are done after the planning. So if planning will be proper, then other function will be work smoothly. Uncertainties can be reduced. Cooperation increase, cooperation between what? Of workers. Workers को हर time planning के मुताबिक हर चीज उनको time to time मालूम पड़ेगी. Okay, if workers will get each and every information perfectly, okay, then we can get the cooperation from workers also. Effective controlling. As you know, what is controlling? Controlling means to see whether the work is going according to plan or not. Okay, so if planning are made properly, then controlling also based on the planning. Okay, so controlling become effective. Proper controlling कर पाओगे, check कर पाओगे कि क्या हमने सोचा था और क्या हो रहा है. And coordination increases. Coordination again workers के बीच में, departmental heads के बीच में, work के बीच में, बराबर हर चीज के, हर activity, all activities के बीच में coordination भी बढ़ता है because planning से हर चीज पहले से ही decided होती है कि कौन सा काम करना है. तो ये planning के हुए advantages. और कुछ नहीं, मैं आपको हर लेक्चर में इजी याद करने के लिए वर्ड देता हूं, फिर आप उसको अपने हिसाब से अरेंज करते हैं. इसका वर्ड मैं बना के दे रहा हूं आपको, फिर आप भी अपने हिसाब से बना सकते हैं. दैट इज स्केल, SCALE, स्केल WU, स्केल W, स्केल के S के ऊपर स्क्वायर. सो सिस्टमेटिकली वे, स्मूथनेस इन मैनेजर वर्कर इन फंक्शन. सी टू टाइम्स, कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन इंक्रीज. A that is accomplishment of objective. L leads to precision. E effective control. W wastage avoided. And last is U, uncertainty reduced. So according to that word you can arrange your points, then it will be easy to learn you. Okay, now deeply we will discuss the limitation. We will discuss deeply which are the limitation. What is limitation? It means disadvantages. Which are the disadvantages? Okay, so like planning has some advantages, in the similar way planning has some disadvantages also. So which disadvantages are there in the planning, we will discuss one by one. That first is uncertain future. See, planning is based on the future. Before planning, forecasting is required, that we have discussed. क्या क्या हो सकता है वो सोचना जरूरी है. बट एज वी नो प्लानिंग इज मीन्स टोटली डिपेंड्स ऑन द फ्यूचर एक्टिविटी. बट एज वी नो फ्यूचर इज अनसर्टन, वॉट एवर कैन बी अकर, कुछ भी हो सकता है. ओके, तो प्लानिंग इज बेस्ड ऑन फ्यूचर, बट फ्यूचर इज
अनसर्टन, ओके। हो सकता है कभी कुछ ऐसी एक्टिविटी अराइज हो, ऐसे एक्सटर्नल फैक्टर अराइज हो जो हमने सोचे ही ना हो, तो उस समय क्या होगा, प्लानिंग विल बी फेल। प्लानिंग इज अ यूनिवर्सल प्रोसेस, नन ऑफ द फील्ड कैन विदाउट वर्क विदाउट प्लानिंग, प्लानिंग इज अ गाइडिंग फैक्टर। सो फर्स्ट पॉइंट नाउ आई एम डिस्कसिंग अनसर्टेन फ्यूचर, प्लानिंग इज बेस्ड ऑन अजम्पशन एंड फोरकास्टिंग विच इज मेड ऑन द फ्यूचर एक्टिविटी, बट फ्यूचर इज अनसर्टेन, फ्यूचर ही परफेक्ट डिसाइड नहीं होता है। कभी किसी ने फ्यूचर देखा है क्या? नहीं। देयरफॉर अजम्पशन आर ऑन नॉट फुल्ली करेक्ट, हो सकता है जो हमने सोचा हो वो सब कुछ सही ना हो। अनसर्टेन प्रिवेलिंग इन द प्लानिंग एज इट इज रिलेटेड विद द फ्यूचर, तो फ्यूचर जो है प्लानिंग फ्यूचर के साथ कनेक्टेड है और फ्यूचर क्या है, अनसर्टेन है। ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज होती है जो फ्यूचर में होने वाली है, हमको पहले मालूम नहीं होता, उस समय हो सकता है प्लानिंग बिल्कुल फेल हो जाए। सेकेंड नंबर इज अ एक्सपेंसिव प्रोसेस, प्लानिंग इज अ एक्सपेंसिव प्रोसेस। वाई? सी वन फर्स्ट रीजन, प्लानिंग इज नॉट डन बाय द इंडिविजुअल एनी पर्सन, फॉर द प्लानिंग वी रिक्वायर एक्सपर्ट्स इन बिजनेस एंड एक्सपर्ट चार्जेस हाई फीस, एक्सपर्ट्स बहुत बड़ी फीस लेते हैं, इसीलिए प्लानिंग जो है वो टाइम कंज्यूमिंग भी है और एक्सपेंसिव भी है। एक्सपर्ट आर टू बी एंगेज इन प्लानिंग फंक्शन, दे आर चार्जिंग हाई फीस, मोर ओवर द फ्रेम ऑफ प्लानिंग रिक्वायर टाइम एनर्जी मनी सब चाहिए, दस प्लानिंग इज अ एक्सपेंसिव प्रोसेस। नेक्स्ट इज अ टाइम कंज्यूमिंग, क्यों टाइम कंज्यूमिंग है, बिकॉज प्लानिंग करने से पहले आपको मालूम है वी हैव टू कलेक्ट अवर रिसोर्सेज, वी हैव टू थिंक अबाउट अवर रिसोर्सेज, वी हैव टू कलेक्ट मैनी डेटा, वी हैव टू मेक स्टडी, वी हैव टू मेक एनालिसिस, ओके, वी हैव टू कम ऑन द कंक्लूजन, ये सब चीजें पहले सोचनी होती है, इसीलिए वो सब सोचने में टाइम बहुत जाता है, इसलिए टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। प्लानिंग इन्वॉल्व कलेक्शन ऑफ नेसेसरी इंफॉर्मेशन, प्लानिंग करने से पहले हमको बहुत इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी पड़ती है, एंड इट्स क्लासिफिकेशन एनालिसिस इंटरप्रिटेशन इज डिसाइडेड अल्टरनेटिव फॉर बिजनेस, थस इट इज लेंथी एंड टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस। नेक्स्ट इज प्लानिंग इज इररिलेवेंट, प्लानिंग इररिलेवेंट है, इररिलेवेंट का मतलब होता है जो परफेक्ट ना हो, अचौकस, पर ये लिमिटेशन तब अराइज होती है जब कुछ प्रॉब्लम हो तो, जैसे कि आपने देखा मैंने आपको समझाया है प्लानिंग करने से पहले वी टू कलेक्ट मेनी डेटा, वी टू कलेक्ट एनालिसिस, वी टू मेक इंटरप्रिटेशन, वी टू डू एनालिसिस, बट इफ दीज फैक्ट एंड एक्सटर्नल फैक्टर आर ऑल्सो देयर, अगर जब वेन एवर एक्सटर्नल फैक्टर अफेक्ट द बिजनेस एट दैट टाइम प्लानिंग बिकम्स फेल, ओके। सो व्हाट इज योर प्लानिंग इन्वॉल्व्स अनसर्टेनिटीज, प्लानिंग बिकम इररिलेवेंट ड्यू टू, प्लानिंग इररिलेवेंट मतलब अचौकस हो सकती है ड्यू टू टाइम सर्कमटेंसेस एंड फैक्टर अफेक्टिंग टू बिजनेस, इन दिस केस प्लानिंग इज लायबल टू फेल। तो अगर कोई ऐसा फैक्टर होता है जो आपने सोचा ना हो, या ड्यू टू टाइम ड्यू टू अनसर्टेनिटीज आपका प्लानिंग फेल हो सकता है, मतलब प्लानिंग हर बार परफेक्ट होता है ये हम कह नहीं सकते। नेक्स्ट इज रिजिडिटी, व्हाट इज रिजिड एक्टिविटी, रिजिड एक्टिविटी मतलब आपको मालूम है फिक्स चीज, नेचुरली देखो एक बार प्लानिंग करने के मुताबिक हम जब प्लानिंग का कोई अल्टरनेट फाइनल करते हैं तो हम उसके मुताबिक काम करते हैं, तो बिजनेसमैन भी जो प्लानिंग करते हैं उसके मुताबिक काम करते हैं जो जरूरी है, लेकिन फिर क्या होता है जिस वे से काम करते हैं वो वे रिजिड हो जाता है, पर फिक्स हो जाता है। कई बार ऐसी सिचुएशन आती है जब हमको लगता है कि हमारी प्लानिंग हो सकता है फेल हो, लेकिन फिर भी कोई बिजनेसमैन रिस्क नहीं लेता और वो प्लानिंग के मुताबिक ही काम करता है, बिकॉज आधा काम हो गया है, फिर अगर थोड़ी अनसर्टेनिटी दिखाई देती है तो रिस्क लिए बिना कुछ भी चेंजेस किए बिना वो काम कंटिन्यू करना पड़ता है, इसीलिए कहते हैं कि प्लानिंग के मुताबिक एक बार काम शुरू हो गया तो फिर वो उसके मुताबिक ही करना होता है, इसलिए ये क्या हुआ, रिजिड एक्टिविटी हुआ, फिक्स एक्टिविटी हुआ जो चेंज नहीं हो सकती। प्लानिंग इज एडॉप्टेड, प्लानिंग इज एडॉप्टेड एज अ प्रोग्राम फॉर द फ्यूचर, इफ एनी एडवर्स सिचुएशन अकर्स, अगर कुछ एडवर्स होता है तो मैनेजर एंड एम्प्लॉय डू नॉट टेक रिस्क, मैनेजर और एम्प्लॉय रिस्क लेते ही नहीं है, एंड दे
स्टिक टू द प्लानिंग ड्यूरिंग इंप्लीमेंटेशन, वो जो प्लानिंग के मुताबिक काम कर रहे होते हैं उसके साथ फिक्स हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं कि नहीं मतलब ये काम करना ही पड़ेगा, ज्यादा रिस्क हम नहीं ले सकते। द प्लानिंग लीड्स टू रिजिडिटी, इसीलिए कह सकते हैं प्लानिंग जो है वो रिजिडिटी क्रिएट कर देता है। नेक्स्ट पॉइंट इज एक्सटर्नल फैक्टर्स। अब आपको मालूम है ऐसे कई सारे एक्सटर्नल फैक्टर होते हैं जो फिक्स होते हैं, जो होते हैं लेकिन प्लानिंग को फेल कर सकते हैं। बिकॉज व्हाट इज एक्सटर्नल फैक्टर, एक्सटर्नल फैक्टर मीन दोज फैक्टर विच कैन नॉट बी कंट्रोल बाय मैनेजमेंट, जो मैनेजमेंट कंट्रोल नहीं कर सकता, जिसमें क्या आता है नेचुरल कैलामिटीज, ओके फैशन, ओके चेंज इन द गवर्नमेंट पॉलिसी, ओके तो पॉलिटिकल फैक्टर्स, ये सब फैक्टर वो हैं जो एक्सटर्नल फैक्टर हैं जिसको हम कह सकते हैं कंट्रोल नहीं कर सकते। तो जब ऐसे एक्सटर्नल फैक्टर अराइज होते हैं तो प्लानिंग के फेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नाउ सी, नेसेसरी इंफॉर्मेशन आर टू बी कलेक्टेड फॉर प्लानिंग प्रोसेस, सॉरी ऑन एक्सटर्नल फैक्टर, बिजनेस यूनिट आर अफेक्टेड बाय एक्सटर्नल फैक्टर विच कीप्स ऑन चेंजिंग, जो चेंज होते रहते हैं, दैट हाइंडर्स द सक्सेस ऑफ प्लानिंग। तो ये एक्सटर्नल फैक्टर जो है वो प्लानिंग के सक्सेस को छुपा सकते हैं, मतलब रोक सकते हैं। हो सकता है हमारी प्लानिंग परफेक्ट हो सकता है हमारी प्लानिंग सब कुछ कंटिन्यू प्रेजेंट फैक्टर के मुताबिक सही हो, लेकिन फ्यूचर में अगर कोई अनसर्टन एक्सटर्नल फैक्टर अराइज होता है उससे हमारी पूरी प्लानिंग फेल हो जाती है। ओके आपको मैं आज के लेक्चर में एक एग्जाम्पल दूं, जैसे कोरोना इफेक्ट, आप देख सकते हो इस लॉकडाउन में, इस कोरोना इफेक्ट में सबकी प्लानिंग क्या है, फेल है। जिन्होंने जो सोचा था वो कुछ भी नहीं हो रहा है, तो ये एक्सटर्नल फैक्टर है, नेचुरल कैलामिटीज है। ओके तो ऐसे कोई भी चीज कभी भी इफेक्ट कर सकती है। इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन मींस whenever you are, as you know that before making the planning we are collecting information, we are collecting data, we are doing many calculations, but when this data is incomplete, if information is incomplete, then planning can be failed, because planning made on incomplete things leads to fail of planning, जिससे planning fail हो सकता है। इसलिए ये limitation तब है जब आपकी collected information अगर गलत हुई तो या incomplete हुई तो। necessary information are collected before the planning process, formulation and implementation of plan on basis of incomplete, मतलब जो भी आपने plan किया है वो किसके ऊपर बेस है, अगर incomplete and unclear information then it will not give desired result, तो फिर वो result गलत ही देगा। उसके बाद एक point है restriction on employees। अब इसमें ऐसा होता है एक बार जैसे मैंने आपको बताया rigidity मतलब जो planning होती है उसके मुताबिक काम करना पड़ता है। कई employees हमारे इतने experienced होते हैं, इतने अच्छे होते हैं, जिनको शायद अंदाजा लग जाता है कि अगर हम ऐसा काम न करें और ऐसा करें तो शायद हमको और हेल्प हो सकती है, होता है ऐसा। लेकिन प्लानिंग मैंने बताया रिजिडिटी क्रिएट करती है, एक बार प्लान शुरू हो गया तो फिर उन एम्प्लॉयज की स्पेशलिटी के ऊपर ध्यान दिया नहीं जाता है, उनके ऊपर रिस्ट्रिक्ट होके जैसे प्लान किया उस वैसे ही काम करने के लिए कहा जाता है। इससे क्या होता है जो एम्प्लॉय है, जो क्रिएटिव एम्प्लॉय है, उनके भी हाथ बन जाते हैं और फॉलो करना पड़ता है मैनेजमेंट को। तो हम कह सकते हैं कि प्लानिंग जो है वो एम्प्लॉयज की लिबर्टी के ऊपर अटैक करता है। इनकम्प्लीट ऑफ इंप्लीमेंटेशन ऑफ प्लानिंग इज डन बाय एम्प्लॉयज ऑफ बिजनेस यूनिट, ओके प्लानिंग एम्प्लॉय ही करते हैं। दो एम्प्लॉय हैव क्रिएटिविटी कैन नॉट मेक चेंज इन प्लानिंग ड्यूरिंग इंप्लीमेंटेशन, वो कुछ चेंज नहीं कर सकते हैं बिकॉज दे आर ओनली एम्प्लॉयज। थस प्लानिंग रिस्ट्रिक्ट द क्रिएटिविटी ऑफ एम्प्लॉयज। एंड लास्ट इज यूज ऑफ फॉल्टी मेथड्स। नाउ सी, डेटा एनालिसिस मेथड, कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन, ओके कंक्लूजन, इंटरप्रिटेशन, इन सब में बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, इलेक्ट्रॉनिक मेथड और बहुत सारे मेथड यूज होते हैं, बहुत सारे मेथड हैं इन डेटा को कैलकुलेट करने के। लेकिन अगर वो मेथड रॉन्ग हुआ या उस मेथड में कोई मिस्टेक क्रिएट हुई तो उसके बेस पे जो प्लानिंग की है वो भी फेल हो सकती है, नेचुरली है।
while deciding the assumption and estimate different mathematical and statistical method are used. बहुत सारे methods हैं जैसे OR operational research method है बराबर ऐसे बहुत सारे methods हैं जो use होते हैं. If these method or information are not appropriate, अगर ये method बराबर नहीं हुआ तो faulty decision are taken. Decision भी फिर उसके बेस के ऊपर faulty ही होंगे and planning is liable to fail. फिर planning fail हो सकता है. ओके तो हर बार हम जो प्लानिंग करते हैं वो परफेक्ट ही होगा ऐसा जरूरी नहीं है. ये कुछ लिमिटेशन है जो प्लानिंग करने के बाद क्रिएट हो सकते हैं. आई होप यू अंडरस्टूड. इसका भी मैं आपको कीवर्ड दे दूंगा बेटा. देखो यू यू के बाद मैं इसको हिंदी वर्ड दूंगा तेरी TERRI यू स्क्वायर TE स्क्वायर आर स्क्वायर आई स्क्वायर. अगर इसको भी अरेंज करो तुम यू स्क्वायर uncertainty of future, use of faulty methods, T time consuming, E expensive and external factors, R 2 times restriction on employees, rigid activity, I 2 times incomplete information मतलब based on incomplete information and irrelevant. Okay, so I hope बेटा तुमको आज का ये जो question है advantages and limitation of planning you are able to understood. Thank you very much.